हेलो गाइस, पहले तो आप लोगों को दिल से सॉरी क्योंकि हमारी यूट्यूब चैनल पे बहुत दिनों से ब्लॉग नहीं आया था। तो आज हमारी यूट्यूब चैनल पे बहुत ही इंटरेस्टिंग ब्लॉग आने वाला है जो कि है कूल गाइस वीडियो का। बिना देर करते ब्लॉग को स्टार्ट करते हैं। लेट्स प्ले। हाँ, बहुत मज़ा आने वाली है। लेट्स प्ले। तो गाइस हम लोग शूट लोकेशन पे पहुंच चुके हैं। दिखाते हैं आपको। नॉइस कैंसिलिंग बहुत आ रही है। सब कैंसिल हो रहा। भाई गाइस सामने देखो, गुरु सामने शूट लोकेशन पहुंच चुके हैं हम लोग। अभी दिखाते हैं आपको। ये है रॉक नहीं है, फ्रेंड्स भी हैं, रॉक भी हैं, सब लोग हैं। चलो डंडा ले जा रहे डंडा। अबे ऐसे लड़की क्या करना है, पता चला किसने देखो भाई, सारा शूट कंप्लीट हो रहा है। निखिल भाई लगे हुए अपने। चलो नहीं थी ले रहे तुम। ले जा रेडी। ये वो चाचा बड़ा पटाखा, ये ठीक है। अरे तो छोटा ना है। सो गाइस, जैसा कि वीडियो शूट करते करते रात हो गई है। अब हम लोग रात में शूट करेंगे। आपको दिखाते हैं बाहर का नज़ारा। रात हो गई है क्योंकि हम लोग न्यू शूट कर रहे हैं पटाकेबाज वाला। तो उसके लिए कुछ हमारे रात के सीन थे, तो सभी लोग कोऑपरेट कर रहे हैं। ये बैठा है हमारा अखिल भाई, चेहरे तो एकदम बाहर निकलेंगे। ये अखिल भाई रात में एकदम मस्ती करते हुए इनको जुनून सवार हो रहा है।